भाई तुम यकीन नहीं करोगे, अपने वीडियोस में वायरल साउंड इफेक्ट यूज करके तुम अपने वीडियोस को वायरल कर सकते हो। और जहाँ तक मैं जानता हूँ, किसी भी साउंड इफेक्ट को फाइंड करना कितना मुश्किल काम होता है, और आपको भी वायरल साउंड इफेक्ट नहीं मिलता, सो डोंट वरी। इस वीडियो में आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आपको वायरल साउंड इफेक्ट इजीली मिल जाएगा, और वो भी कैटेगरी वाइज। तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे यूजफुल कंटेंट के लिए। तो सिंपली इस सीक्रेट वाली वेबसाइट पर आ जाओ, और यहाँ पर आपको सभी तरह के साउंड इफेक्ट मिल जाएगा, और यहाँ से आपको कैटेगरी वाइज साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगा। और इस वेबसाइट का नाम जानने के लिए एक बार पिन कमेंट जरूर चेक करना।